क्या हुआ अगर अफ्रीका के ताकतवर लायन और अमेरिका के पहाड़ों की खामोश कातिल कंगार आमने सामने आ जाएं? यह मुकाबला सिर्फ ताकत का नहीं, यह है जंग रफ्तार, हिकमत अमली और जिंदा रहने की। लायन जो आमतौर पर झुंड की सूरत में शिकार करता है, आज अकेला है। उसकी आंखों में भूख है, जिस्म में ताकत और पंजों में तबाही। दूसरी तरफ कंगार खामोश, तेज और एक ही वार में काम तमाम करने वाला शिकारी। जंगल में सन्नाटा, अचानक घास हिलती है, लायन